बंधुगण जदि आपण को काश भली समस्या लगी रोचे से किछि दिनर काश हेउ बा आपण को काश बहुत अधिक पुराणा हेउ सेथिपाई आजिर एही वीडियो रे मु आपण को एक बहुत भलो घरे उपचार बनेबा सिखेबी एक एमिति होम रेमेडी कहिबी जहार जदि आपण प्रयोग करिवे तेबे आपणकर पुराणा काश बहुत शीघ्र ठीक हेबाकू लागिबो। आजिर एही घरे उपचार सुखिला काश एवं कफवाला काश उभयंक पई इफेक्टिव अटे एवं आपण को बहुत बढ़िया रिजल्ट देई थाए। जदि आपण भिन्न भिन्न प्रकार मेडिसिन सेवन करी थकी गलेनी कफ सिरप पी पी आपण जदि थकी गलेनी तेबे एही उपचार को निहाती तरे ट्राई करंतु। आई एम श्योर आपण एथरु चमत्कारी फायदा पाइबे। तेबे चलंतु जानिबा आजिर एही रेमेडी को आमे केमिति बनेबा एवं एहार सेवन किपरि करिबा। किंतु ता पूर्व मु आपण मानको कहरखिबि जदि आपण माने जे हम चैनल को सब्सक्राइब करनांती तेबे तळे थिबा सब्सक्राइब बटन ऊपर क्लिक करे हम चैनल को सब्सक्राइब कर नियंतु एवं पाखो थे नोटिफिकेशन बेल ऊपर निहाती क्लिक करंतु। या द्वारा हम जो नूतन वीडियो अपलोड करिबु ता नोटिफिकेशन आपण माने प्रथम पाई परिबे एवं हम चैनल माध्यम रे बहु किछि सिखने जिंस आपण माने सिखिबा को पाइबे। बंधुगण काश पाई आजिर एही रेमेडी आमे जो बनेइबा ताहा आपण बड़ मानकु देई परिबे ता सहित छोट पिलांको मध्ये एहा देई परिबे। एहाको बनेया पाई आपनको केवल 5टी सामग्रीर आवश्यकता पड़िबो। 5टी जाक इंग्रेडिएंट्स आपनको रोसई घरु आपनको बहुत सहजरे मिलि जिवो। सर्वप्रथम जिनिस जहा आपनको एथि पाई आवश्यक ताहा अटे गोलमरीच। बंधुगण गोलमरीच मध्य एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टीज मिलता है। एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टीज रो अर्थ आपनको शरीर मध्य जो कफ जमा होता है जहाँ जड़ी जाए आपनको श्वास नली रे ताहाको एहा पतला करी बाहर को काढिबार काम करिता है जहाँ द्वारा आपनको निश्वास नली सफा होता है इन्फेक्शन दूर होता है एवं आपनको काश को कम करिया पई आपनको सहायता मिलता है। द्वितीय जिनिस आमे एथिरे प्रयोग करिबा ताहा अटे कला लूण बा ब्लैक सॉल्ट जहाँ को ओडिया रे आमे बीट लूण कहिताऊ। कला लूण समस्त प्रकार रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स रे आपनको फायदा देता है। कला लूण सुखिला काश को भी कम करता है एवं कफ वाला काशर मध्य आपनको बहुत अधिक आराम देता है। यह बेसिकली आपनको निश्वास नली को रिलैक्स करिवार काम करता है कारण आपनकर बहुत दिन जो काश भली समस्या लगी रही सेथिपाई आपनको श्वास नली बा ब्रोंकाई कंसंट्रेटेड हो जाए। कला लूण यह दूर करिथा है रिलैक्स करिथा है आपनको निश्वास नली को सेथिपाई आपनको निश्वास नेबारे सहज होइथा है एवं आपनको काश भी कम हेबाकू लागे। तृतीय जिनिस आपनको एथिपाई आवश्यक ताहा अटे जुआणी। जुआणी भी आपनको चेस्ट कंजेशन को दूर करिया पई एवं ठंडा काश को ठीक करिया पई बहुत बढ़िया जिनिस अटे। या सहित चतुर्थ सामग्री आपनको एथिपाई आवश्यक ताहा अटे गुजराती। गुजराती मध्य किछि एमिति प्रॉपर्टीज मिलता है जहां आपनको थ्रोट इन्फेक्शन को दूर करिता है आपनको चेस्ट को सूद करिता है छाती मध्य जो कफ जमी जाए ताहाको ठीक करिता है एवं ठंडा काश भली समस्या रु एथु आपनको बहुत फायदा मिलता है। शेष एवं पंचम सामग्री आपनको एथिपाई आवश्यक ताहा अटे अदा। अदा मध्य एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज मिलता है जहाँ कि आपनको चेस्ट कंजेशन को दूर करिता है आपनको चेस्ट मध्य जो इन्फेक्शन हो जाए ताहाको दूर करिता है आपनको फुसफुस मध्य जो इन्फ्लेमेशन आसी जाए ताहाको कम करिवार काम करिता है आपनको श्वास नली को शुद्ध करिता है आपनको छाती रे जो कफ जमा होता है ताहाको काढिबार काम करिता है। ठंडा काश साइनोसाइटिस भली भिन्न भिन्न प्रकार रेस्पिरेटरी रिलेटेड प्रॉब्लम्स को ठीक करिया पई एहा आपनको बहुत अधिक सहायता करिता है। एही रेमेडी को बनेया पई आपनको आवश्यक 1/4 टीस्पून गोलमरीच गुंड 1/4 टीस्पून आपनको आवश्यक कला लूण 1 चामच जुआणी 4 टीस्पून ग्रेटेड जिंजर एवं 4 रु 5टी गुजराती आपनको आवश्यकता पड़िबो। गुजराती मंजी काढ़ी रखंतु एहार चोपा प्रयोग करबा नाही। एही समस्त सामग्री को आपण भलो भाबरे मिक्स कर दियंतु। एबे आपनको एथिपई आवश्यकता पड़िबो 5 टेबलस्पून गुड़। प्रथमे आपण एक नॉनस्टिक गैस रे बसांतु तापर आपण सेथिरे एही 5 चामच गुड़ को पकई दियंतु। एबे एथिरे आपण अल्प पानी मिसांतु जेमिति एहा कढ़ारे जड़िबो नाही। एहा को आपण लो फ्लेम रे बसई फुटांतु। जेबे एही सब गुड़ मेल्ट होई जिवो तापर आपण पूर्वरु मिक्स करी रखितबा एही समस्त सामग्री को एथिरे पकई दियंतु। एबे आपण एही समस्त सामग्री को भलो भाबरे गुड़ सह मिक्स करंतु। ध्यान रखंतु बंधुगण गुड़ को आपण अधिक समय पर्यंत फुटेबे नाही। जदि आपण अधिक समय पर्यंत एहाको फ्राई करिवे तेबे एहा जळि जिवो एवं एहार टेस्ट मध्ये आपनको खराब लागिवो। समस्त सामग्री आपण एथिरे मिसै सारला परे आउ केवल 2 रु 3 मिनिट पर्यंत लो फ्लेम रे आपण एहाको गैस रे बसांतु। तापरे आपण एहाको एक काच जार रे स्टोर करी रखि दियंतु।
ଏହାକୁ ଆପଣ ଅଧା ଚାମଚ ସକାଳୁ ଏବଂ ଅଧା ଚାମଚ ରାତିରେ ଶୋଇବା ସମୟରେ ସେବନ କରନ୍ତୁ। ସକାଳୁ ଆପଣ ଏହାକୁ କୌଣସି ସମୟରେ ସେବନ କରିପାରିବେ, ହେଲେ ରାତିରେ ଏହାକୁ କେବଳ ଶୋଇବା ସମୟରେ ସେବନ କରନ୍ତୁ। ଯେବେ ବି ଆପଣ ଏହାର ପ୍ରୟୋଗ କରିବେ ତେବେ କେବଳ ଗରମ ପାଣିର ବ୍ୟବହାର କରନ୍ତୁ। ଏହାକୁ ସେବନ କରିବା ସମୟରେ ଆପଣ କୌଣସି ଥଣ୍ଡା ଜିନିଷ ବା ଖଟା ଜିନିଷର ସେବନ କରନ୍ତୁ ନାହିଁ ଏବଂ ଏହା ସହିତ ସ୍ମୋକିଂ ଆଦିରୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦୂରରେ ରହିବାକୁ ହେବ। ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଅଧିକ କାଶ ହେଉଅଛି ତେବେ ଆପଣ ସେହି ସମୟରେ ଏହାର ସେବନ କରିପାରିବେ, ଅର୍ଥାତ୍ ଦିନ ଭିତରେ ଯେବେ ବି ଆପଣଙ୍କୁ ଏହାର ଆବଶ୍ୟକତା ପଡ଼ିବ ତେବେ ଆପଣ ଏହାର ସେବନ କରିପାରିବେ। ଏହାର ସେବନ କରିବାର ୱିଦିନ୍ 10 ମିନିଟ୍ ମଧ୍ୟରେ ଆପଣଙ୍କ କାଶ ବନ୍ଦ ହେବା ଆରମ୍ଭ ହୋଇଯିବ। ହେଲେ ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ କ୍ରୋନିକ୍ କଫ ରହୁଅଛି ବା ପୁରୁଣା କାଶ ଭଳି ସମସ୍ୟା ରହୁଅଛି ତେବେ ଆପଣ ଏହାକୁ 3 ରୁ 7 ଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ସେବନ କରନ୍ତୁ। 3 ରୁ 7 ଦିନ ଭିତରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଏଥିରୁ ପୁରା ରେଜଲ୍ଟ ମିଳିଯିବ। ଏହା ଛଡ଼ା ଯଦି ଆପଣଙ୍କର କାଶ ବହୁତ ଅଧିକ ପୁରୁଣା ଅଟେ ତେବେ ଆପଣ ଏହାକୁ 7 ଦିନରୁ ଅଧିକ ମଧ୍ୟ ସେବନ କରିପାରିବେ। 21 ଦିନ ବା 1 ମାସ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣ ଏହାକୁ ଆରାମସେ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବେ। ଏଥିରୁ ଆପଣଙ୍କୁ କୌଣସି ସାଇଡ୍ ଇଫେକ୍ଟ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିବ ନାହିଁ। ବନ୍ଧୁଗଣ, ଆଜିର ଏହି ରେମେଡି ଯଦି ଆପଣ ଚାହିଁବେ ତେବେ ଛୋଟ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଦେଇପାରିବେ, କିନ୍ତୁ 10 ବର୍ଷରୁ କମ୍ ବୟସର ପିଲାଙ୍କୁ ଆପଣ ଏହା ଦିଅନ୍ତୁ ନାହିଁ। 10 ବର୍ଷରୁ ଆରମ୍ଭ କରି 16 ବର୍ଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯେତେ ବି ପିଲା ଅଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ ଯଦି ଆପଣ ଏହା ଦେବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ତେବେ ଡୋଜ୍ ଅଧା କରିଦିଅନ୍ତୁ, ଅର୍ଥାତ୍ ଅଧା ଚାମଚ ବଦଳରେ 1/4 ଟିସ୍ପୁନ୍ ପିଲାଙ୍କୁ ଏହା ଦେଇପାରିବେ। ଆଜିର ଏହି ରେମେଡିକୁ ନିହାତି ଟ୍ରାଏ କରନ୍ତୁ, ଏହା ଆପଣଙ୍କ କାଶକୁ ଠିକ୍ କରିବା ପାଇଁ ବହୁତ ଅଧିକ ସାହାଯ୍ୟ କରିବ। ତେବେ ଆଶା କରୁଛି ଆଜିର ଏହି ସୁନ୍ଦର ଭିଡ଼ିଓଟି ଆପଣଙ୍କୁ ନିହାତି ଭଲ ଲାଗିଥିବ। ଯଦି ଆଜିର ଏହି ଭିଡ଼ିଓଟି ଆପଣଙ୍କୁ ଟିକେ ଭଲ ଲାଗିଥାଏ ତେବେ ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ ଏବଂ ଏମିତି ପ୍ରକାର ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ। ତେବେ ବନ୍ଧୁଗଣ, ଆଜି ପାଇଁ ଏତିକି। ପୁଣି ଦେଖା ହେବ ଏକ ନୂତନ ସୁନ୍ଦର ଅଧ୍ୟାୟ ସହ। ଧନ୍ୟବାଦ।